नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आज मैं आपका मेरा फार्मेसी ऐसा चैनल में तहे दिल से स्वागत करता हूँ। सर्दियाँ आते ही हमें खांसी जुकाम होने लगता है, जिसको कम करने के लिए हम तरह तरह की दवाइयाँ लेना शुरू कर देते हैं। मगर हमें यह नहीं पता होता है कि जिस दवा का हम सेवन कर रहे हैं वह दवा हमारे लिए कितनी फ़ायदेमंद है। इसलिए जब कभी भी आपको खांसी हो रही हो, गले में खराशी हो रही हो, छींकें आ रही हों या बलगम सा आ रहा हो, तो टोरेक्स का सेवन करना चाहिए, जो कि बाजार में टैबलेट और सिरप फॉर्म में उपलब्ध है। अगर आपको जानकारी न हो तो मैं आपको बता दूं कि इसमें 4 दवाओं का मिश्रण है, जो कि इस प्रकार है। डाइफेनाइलहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड, यह एक एंटी एलर्जिक है, जो कि नाक आने, आंखों से पानी आने, छींक आने जैसी स्थितियों को कम करता है। अमोनियम क्लोराइड और टर्पिन हाइड्रेट, जो कि एक्सपेक्टोरेंट का काम करते हैं, मतलब बलगम की चिपचिपाहट को कम करके उसे वायुमार्ग से बाहर निकालने का काम करता है। सोडियम सिट्रेट एक म्यूकोलाइटिक है, जो कि म्यूकस मतलब बलगम को पतला और कम चिपचिपा बनाता है। इस प्रकार आपको खांसी से राहत मिलना शुरू हो जाती है। क्या आपको पता है कि अगर आप टोरेक्स टैबलेट या सिरप का सेवन बताई अवधि से अधिक करते हैं तो हो सकता है कि आपको इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल जाएं, जैसे कि उल्टी सी लगने लग जाए, नींद सी आने लगे, चक्कर से आने लगें, सांस की नलिकाओं से गाढ़ा बलगम सा आने लग जाए। मैं आपको एक बात तो बताना भूल ही गया, अगर आप इसका सेवन लीवर पेशेंट, किडनी पेशेंट या प्रेग्नेंट लेडीज़ को कराते हैं तो आपको इसके बारे में पहले अपने चिकित्सक से राय जरूर ले लेनी चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको टोरेक्स टैबलेट या टोरेक्स सिरप का बारे में दी गई जानकारी काफ़ी फायदेमंद लगी होगी। आप ऐसे ही अपना साथ मेरे साथ बनाए रखिएगा, हंसते रहिएगा, हंसाते रहिएगा। धन्यवाद।